बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। गाड़ी है जनाब टोयोटा यारस है, पाकिस्तानी जो है यारस। ये गाड़ी में आपको दिखाता हूँ, देखें स्टार्ट होती है तो ये ना एक आवाज़ करती है। इसको मैं थोड़ा सा जो है ना वो एक्सीलेटर देता हूँ तो फिर आप आवाज़ सुने। तो आवाज़ आपने सुन ली है और ये सामने आपके पुर्जा जो है ना ये देखें आवाज़ के साथ वाइब्रेट करता हुआ भी नज़र आ रहा होगा। अब ये मैं आपको खोल के दिखाता हूँ कि मसला जो है वो कहाँ पर है। तो जनाब इसका जो है हमने ये देखें ये चीज़ निकाली, इसको कहते हैं ऑटो एडजस्टर भी कहते हैं, बेल्ट एडजस्टर भी कहते हैं, बेल्ट टेंशनर भी कहते हैं। जो बाहर बेल्ट चल रही होती है ना कंप्रेसर की, जनरेटर की और वाटर पंप को जो चलाती है, एक ही बेल्ट इसमें होती है आरएस में, उसको जो है ये टाइट करके रखता है। ऑटोमेटिक एक्सीलेटर के साथ जो है वो लूज़ या टाइट करता है। ठीक है जी। अब ये इसकी चीज़ जो है ये ख़राब हो चुका हुआ है। ये वाला पुर्जा ख़राब कैसे हुआ कि इसके अंदर जो है ना एक लगा होता है बुश। ठीक है, वो बुश जब ख़राब हो जाता है तो फिर जो है ना इसका लेवल या बैलेंस आप कह रहे हैं कि बरकरार नहीं रहता, जिसकी वजह से जो है ना ऐसे इसके अंदर खैर एक बड़ा हार्ड स्प्रिंग एक होता है, हाथ की मदद से तो ऐसे खैर हम इसको नहीं कर पा रहे। यहाँ से जो है ना जब इसका ये देखें बिल्कुल एक साइड साथ लग चुकी हुई है, एक साइड इसका जो है ना वो गैप है और ये ब्लैक के अंदर जो है ये बुश घिसने की होती है। ठीक है जी। तो वो जब घिस जाता है इसका लेवल बरकरार नहीं रहता, जिसकी वजह से जो है मेटल टू मेटल आपस में मैच होता है, यानी एलुमिनियम सिल्वर टू मैच जब ऐसे टच होता है ना फिर ये आवाज़ पैदा होती है। बैरिंग के अंदर भी खैर इसके प्ले आ चुकी हुई है और अक्सर तो ये इतने ख़राब हो जाते हैं कि ये वाला जो बैरिंग है ना गोल ये वाला, ठीक है, यहाँ से सिल्वर के साथ लगना शुरू हो जाता है। लेकिन ये खैर अभी इतना ख़राब नहीं हुआ था, लेकिन आवाज़ कर गया था। तो इसलिए जो है हम चेंज करेंगे। ये वाला लेके आए भाई, इसका पार्ट नंबर वगैरह देख लें। ये है जनाब टोयोटा का ओरिजिनल जेन्युइन जो होता है वो है, लेकिन ये थाई का है। ठीक है, इसमें मेड इन जापान भी आता है, लेकिन ये थाईलैंड वाला है। अक्सर भाई कीमत पूछते हैं तो जनाब कीमत मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें एक चाइना का मिलता है, वो तकरीबन 9500 या 10,000 का आपको मिल सकता है। ये वाला जो है इंपोर्टेड जेन्युइन ये मिला है जनाब भाई को 16,500 रुपये का। 2025 फरवरी की बात कर रहा हूँ। ठीक है जी, 16,500 रुपये का मिला है भाई, खुद लेके आए हैं। ठीक है जी, पहले फॉल्ट डायग्नोज करवा के थे, फिर ये पुर्जा ले आए हैं, तो अब जो है वो हम चेंज करने लगे हैं। इसकी लुक की बात करें तो ये फ्रंट से देखें इस तरह का है, पुराना जो है वो भी मैं साथ आपको दिखाता हूँ। इसमें एक चीज़ डिफरेंट है, ये देखें इसकी ये वाली जो गोल टिक्की है ना पीछे आपको नज़र आ रहा है ये वाला, ठीक है, ये स्टॉपर है, ये ऊपर से सील्ड है, बंद है, और इसका जो है ये देखें ये ओपन है पुराने का। और जो इम्पोर्टेड वाला है हमें थोड़ा सा जो है ना बेहतर लग रहा है, जो इसके साथ लगा हुआ था ना उससे बेहतर लग रहा है नया वाला जो है। ठीक है, बाकी जो है इसके ऊपर भी ये देखें रफ एजेस हैं, इसी तरह से इसके ऊपर भी तकरीबन हैं, यहाँ से तकरीबन ये चीज़ें सेम है। फ्रंट से ये देखें ये वाला होल है इसके ऊपर, पुराने के ऊपर खुला ये वाला, और नया वाला जो है देखें ऊपर से इस तरह से छोटा सा एक सुराख है, तकरीबन बंद वाला हिसाब है। दोनों जो है देख लें इस तरह से, मतलब कि आपको जो है ना इंपोर्टेड वाला अगर आप लेते हैं 16,000 खर्चते हैं तो इस तरह का आपको नज़र आएगा। पार्ट नंबर वगैरह मैंने आपको दिखा दिया है, मेड इन थाईलैंड की बात कर रहा हूँ। बाकी अगर हम जो है इसके वज़न की बात करें तो वज़न में तकरीबन जो है ये करीब में थोड़ा बहुत फ़र्क नज़र आ रहा है। शायद नया वाला जो है थोड़ा सा भारी लग रहा है शायद, और होगा भी क्योंकि इसमें थोड़ा सा मटेरियल ज़्यादा है। तो बाकी जो है गाड़ी में इसको फ़िट कर दिया और फिट करके अब ये देखें मैं स्टार्ट करके आपको दोबारा साउंड सुनाता हूँ, पहले भी आपने सुना था। ठीक है जी, गाड़ी को एक्सीलेटर दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जब वो किसी भी तरह का जो है ना वो शोर नहीं है, सिर्फ इंजन का अपना शोर है। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी क्लियर हो गई है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।